अगर आपको भी ऐसे साउंड इफेक्ट्स अपने वीडियो में लगाना चाहते हो तो आपको सबसे पहले क्रोम पे टाइप करना है माई इंस्टेंट और इस पर क्लिक करना है। यहां आपको बहुत सारा साउंड इफेक्ट और मीम के साउंड मिल जाएगा। आपको जो भी डाउनलोड करना है उसके नीचे क्लिक करना है और नीचे आपको यहां से डाउनलोड कर लेना है। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक जरूर कर देना और ऐसे ही बहुत सारे टूल्स के बारे में जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।